आज हम आपको दिखाएंगे हमारे बाजरे के खेत का नज़ारा। ये देखिए दोस्तों, हमारा बाजरे का खेत। दोस्तों आज हम बाजरे के खेत की देख रेख कर रहे हैं। दोस्तों भगवान की दया से बारिश भी समय से हो गई थी, इसलिए अभी बाजरे का खेत भी आप देख सकते हैं कितना लहरा रहा है। अगर आपने कभी बाजरे की रोटी खाई है तो कमेंट करके बताइए आपको कैसी लगती है बाजरे की रोटी। सो दोस्तों ये मेरा छोटा भाई है, वो भी मेरे साथ बाजरे के खेत में देख रेख करने आया था। हाय बोल दो, बोलो हाय बोल दो हाय। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि आपके भाई को भी थोड़ा सपोर्ट मिल जाए।